हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। आज हम बात करेंगे पर्सी वेसी शेली की बहुत मशहूर कविता जिसका नाम है टू अ स्काईलार्क। ये कविता शेली ने 1820 में लिखी थी। शेली इटली के लेवोर्नो नामक शहर में अपनी वाइफ मैरी शेली के साथ एक इवनिंग वॉक कर रहे थे। वहां चलते चलते उन्होंने एक स्काईलार्क यानी एक छोटी चिड़िया जो आसमान में उड़कर गाना गाती है उनको दिखी और उसकी आवाज सुनाई दी। मैरी शेली ने खुद बताया था कि एक खूबसूरत समर इवनिंग थी। हम फायर फ्लाइज के बीच से गुजर रहे थे और तभी स्काईलार्क की मधुर आवाज सुनाई दी। यही मोमेंट शेली के लिए इंस्पिरेशन बना और उन्होंने ये पोएम लिखी। पोएम में स्पीकर सीधे स्काईलार्क से बात करता है और उसकी प्योर साफ और डिवाइन म्यूजिक की तारीफ करता है। शेली स्काईलार्क के सॉन्ग की तुलना इंसानों की बातों से करते हैं। इंसानी कम्युनिकेशन अक्सर दुखी और खाली होती है, हॉलो होते हैं, लेकिन स्काईलार्क का गाना हमेशा खुशी और पवित्रता से भरा हुआ है। शेली बार बार रेहेट्रिकल क्वेश्चन शेली की पूछते हैं कि स्काईलार्क की म्यूजिक कहाँ से आती है, उसकी इंस्पिरेशन क्या है। ये कविता प्रोमेथियस अनबाउंड नामक लिरिकल ड्रामा के साथ चार्ल्स एंड जेम्स ओलियर ने लंदन में पब्लिश की थी। इस कविता में स्काईलार्क सिर्फ एक बर्ड नहीं है, शेली इसे नेचर का सिंबल मानते हैं। जैसे उनकी दूसरी पोएम द क्लाउड में नेचर को समझने की कोशिश है, वैसे ही यहाँ भी शेली स्काईलार्क की आवाज में नेचर और स्पिरिचुअलिटी का सीक्रेट ढूंढना चाहते हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि ये क्वेस्ट कभी पूरी तरह पॉसिबल नहीं है, इसलिए पोएम में थोड़ा दुख है, पैथोस है। स्ट्रक्चर की बात कर लेते हैं। पोएम में 105 लाइन्स है, इसमें 21 स्टैंजा हैं। ये स्टैंजा ईच स्टैंजा में 5 लाइन्स होते हैं। फर्स्ट 4 लाइन का मीटर है ट्रकाइक ट्राईमीटर और पांचवी लाइन होती है लंबी होती है आयम्बिक हेक्सामीटर अलेक्जेंड्राइन। राइम स्कीम है ए बी ए बी बी। थॉमस हार्डी ने 1887 में शेलीज स्काईलार्क नाम से पोम लिखी, जिसमें उन्होंने शेली की इस कविता को याद किया। नील कॉवर्ड ने अपनी फेमस प्ले ब्लाइथ स्प्रिट जो 1941 में लिखा, उसका टाइटल शेली की ओपनिंग लाइन से लिया, हेल टू दी ब्लाइथ स्प्रिट। 1894 में कंपोजर आर्थर थॉमस ने इस कविता की लाइंस को संगीत में बदला। पोम को पढ़ते हैं। स्टैंजा 1 में पोएट कहते हैं, हेल टू दी ब्लाइथ स्प्रिट, तुम्हें प्रणाम ओ खुश आत्मा, बर्ड द नेवर वर्ड, तुम साधारण चिड़िया नहीं हो, डेट फ्रॉम हेवन और नियर इट, तुम जैसे स्वर्ग से आए हो या उसके पास से, पॉरिस दाई फुल हार्ट, अपना पूरा दिल उड़ेल रहे हो, इन प्रोफ्यूज स्ट्रेन ऑफ अनप्रेडिमेटेड आर्ट, बिना सोचे प्रकृति और भरपूर संगीत में। है ना? तो यहाँ पे स्काईलार्क को कवि प्रणाम करता है, कहता है तुम्हें प्रणाम ओ खुश आत्मा, तुम साधारण चिड़िया नहीं हो, तुम जैसे स्वर्ग से आए हो, स्वर्ग या उसके पास से आए हो और अपना पूरा दिल उड़ेल रहे हो अपने इस गाने के माध्यम से, बिना सोचे इस नेचर में भरपूर संगीत में। स्टैंजा 2 में कहते हैं, हायर स्टिल एंड हायर, और ऊंचा उड़ते हुए, फ्रॉम द अर्थ द स्प्रिंग्स, धरती से छलांग लगाकर, लाइक अ क्लाउड ऑफ फायर, जैसे जलता हुआ बादल, द ब्लू डीप द विंग्स, नीले आकाश में पंख फैला रहे हो, एंड सिंगिंग स्टिल डोज सोअर एंड सोअरिंग इवन सिंग्स, और जितना ऊंचा उड़ते हो उतना ही गाते रहते हो। स्टैंजा 2 में पोइट कहता है, और ऊंचा उड़ते हुए, धरती से छलांग लगाकर, जैसे जलता हुआ बादल, नीले आकाश में पंख फैला रहे हो, और जितना ऊंचा उड़ते हो उतना ही गाते रहते हो। तो स्काईलार्क को ऊंचाई प्लस संगीत दोनों में बढ़ता जाता है, ये कवि कहता है। स्टैंजा 3 में कहते हैं, इन द गोल्डन लाइटनिंग, सुनहरी रोशनी में, ऑफ द संकिन सन, ढलते हुए सूरज की, ओवर विच क्लाउड्स आर ब्राइटनिंग, जिस पर बादल चमक रहे हैं, द डॉज फ्लॉट एंड रन,
तुम उड़ते बहते जाते हो, लाइक एन अनबॉडीड जॉय, जैसे बिना शरीर की खुशी, लाइक एन अनबॉडीड जॉय हुज रेस इज जस्ट बिगिन, जैसे बिना शरीर की खुशी अभी अभी शुरू हुई हो। तो स्काईलार्क को नई और ताजा खुशी का सिंबल मानते हैं कवि। स्टैंजा 4 में कहते हैं द पेल पर्पल इवन, हल्का बैगनी शाम का आसमान, मेल्ट्स अराउंड लाइफ लाइट, तुम्हारी उड़ान के चारों ओर घुल जाता है, लाइक अ स्टार ऑफ इवन, जैसे आसमान का तारा, इन द ब्रॉड डे लाइट, जो दिन में दिखाई नहीं देता, दो आर्ट अनसीन बट येट आई हेयर द श्रिल डिलाइट, वैसे ही तुम दिखते नहीं पर तुम्हारी आवाज सुनाई देती है। स्टैंजा 5 में कहते हैं किन एज आर द एरोज, तुम्हारी आवाज उतनी ही तेज है, ऑफ दैट सिल्वर स्पेयर, जितनी चांद की किरणें, हुज इंटेंस लैम्प नैरोज, जो धीरे धीरे फीकी हो जाती है, इन द वाइट डाउन क्लियर, सुबह के उजाले में, until we hardly see we feel that it is there, जब हम चांद को देख नहीं पाते पर महसूस करते हैं कि ये यहाँ है। All the earth and air with thy voice is loud, पूरी धरती और हवा तुम्हारी आवाज से भर गई है। As when night is bare, जैसे साफ रात में, from one lonely cloud, एक अकेली बादल से, the moon rains out her beams and heaven is overload, चांदनी फैलती है और पूरा आसमान भर जाता है। स्टैंजा 7 में कहते हैं व्हाट दो आर्ट वी नो नॉट, हम नहीं जानते तुम असल में क्या हो। व्हाट इज मोस्ट लाइक दी, तुम किससे मिलते जुलते हो। फ्रॉम रेनबो क्लाउड्स देयर फ्लो नॉट, इंद्र धनुषी बादलों से भी ड्रॉप सो ब्राइट, उतनी सुंदर बूंदे नहीं गिरती। एज फ्रॉम दाई प्रेजेंस आवर्स अ रैन ऑफ मेलोडी, जितनी सुंदर धुनें तुम्हारी गीत से बरसती है। स्टैंजा 8 में कहते हैं लाइक अ पोएट हिडन, जैसे कोई छुपा हुआ कवि, इन द लाइट ऑफ थॉट, अपने विचारों की रोशनी से, सिंगिंग हिम्स अनबिडन, बिना कहे स्पॉन्टेनियस गाता है, टिल द वर्ल्ड इज रॉट, और दुनिया को बदल देता है, टू सिंपैथी विथ होप एंड फियर्स इट हीडेड नॉट, उन होप और फेयर्स के प्रति संवेदनशील बना देता है जिन पर लोग ध्यान नहीं देते। तो यहाँ पे स्काईलार्क जो है पोएट को एक प्रेरक की तरह दिखता है। स्टैंजा 9 में कहते हैं लाइक अ हाई बॉर्न मेडन, जैसे कोई कुलीन युवती, इन अ पैलेस टावर, महल की मीनार पे बैठी है, सूदिंग हर लव लैडन, अपने प्रेम से भरे दिल को शांत कर रही है, इन अ सीक्रेट आवर्स, छिपे समय में, विद म्यूजिक स्वीट एज लव विच ओवरफ्लोज हर बोर्स, और ऐसा संगीत गाकर जो कमरे को भर देता है। स्टैंजा 10 में कहते हैं लाइक अ ग्लो वार्म गोल्डन, जैसे सुनहरा जुगनू, इन अ डेल ऑफ ड्यू, ओस बड़ी छोटी घाटी में, स्कैटरिंग अनबिहोल्डेड, छिपकर रोशनी बिखेरता है, इट्स ऑरियल ह्यू, अपनी हल्की रोशनी, अमंग द फ्लावर्स एंड ग्रास विच स्क्रीन इट फ्रॉम द व्यू, फूल पत्तों पे छिपी हुई पर असर चारों ओर, है ना। तो स्काईलार्क को कहता है कि तुम जैसे सुनहरी जुगनू की जैसे हो, ओस भरी छोटी घाटी में छिपकर रोशनी बिगड़ता है, अपनी हल्की रोशनी से फूलों पत्तों में छिपा हुआ है पर असर उसका चारों ओर रहता है। स्टैंजा 11 में कहते हैं लाइक अ रोज एम्बर्ड, जैसे कोई गुलाब पत्तों में छिपा हुआ, इन इट्स ओन ग्रीन लीव्स, अपनी ही हरी पत्तियों में छिपा, बाय वार्म विंड्स डी फ्लावर, गर्म हवा उसकी पंखुड़ियां गिरा देती है, टिल द सेंट इट गिव्स, और उसकी खुशबू फैल जाती है, मेक्स फेंट विथ टू मच स्वीट दोज हैवी विंग थीव्स, इतनी मीठी कि मधुमक्खी जैसे चोर भी बेहोश हो जाए। तो यहाँ हनी थीव्स मधुमक्खियों को कह रहा है।
तो स्काईलार्क की तुलना एक गुलाब से की गई है जिसकी खुशबू बहुत गहरी और प्यारी होती है। स्टैंजा 12 में कहते हैं साउंड ऑफ वर्नल शॉवर्स, बसंत की बारिश की आवाज। यहाँ वर्नल वसंत को कह रहे, स्प्रिंग सीजन। ऑन द ट्विंकलिंग ग्रास, जो चमकती हुई घास पे गिरती है। रेन अवेकन फ्लावर्स, बारिश से खिले हुए फूल। ऑल दैट एवर वॉज जॉयस एंड क्लियर एंड फ्रेश, जितनी भी ताजगी, खुशी और साफ आवाज हुई। दाई म्यूजिक डोथ सरपास, तुम्हारी गीत इन सबसे भी सुंदर है। स्काई लार्क का गाना नेचर की हर खूबसूरत आवाज से भी सुंदर है, ऐसा पोएट का मानना है। स्टैंजा 13 में कहते हैं टीचर्स स्पिरिट और बर्ड, हमें सिखाओ चाहे तुम आत्मा हो या पक्षी। व्हाट स्वीट थॉट्स आर दाइन, तुम्हारे ये इतने मीठे विचार क्या है। आई हैव नेवर हर्ड, मैंने कभी नहीं सुना। प्रेज ऑफ लव और वाइन, न तो प्रेम की और न ही शराब की प्रशंसा। डेट पेंटेड फोर्थ अ फ्लड ऑफ रैप्चर सो डिवाइन, जो इतना दिव्य और आनंदमय हो जैसे तुम्हारा गीत है। तो स्काईलार्क का संगीत प्रेम और शराब की प्रशंसा से भी ज्यादा आनंदमय है। स्टैंजा 14 में कहते हैं कोरस हिमेने, कि शादी के अवसर पर गाए जाने वाले गीत और ट्रियम्फल चैंट या युद्ध जीत के बाद का विजय गीत। मैच विद दाइन वुड बी ऑल बट एन एम्प्टी वाउंड, अगर तुम्हारे गीत से तुलना करें तो सब खाली शोर जैसा लगेगा। अ थिंग वेयर इन वी फील देयर इज सम हिडन बॉन्ड, जिसमें हमेशा कुछ अधूरापन महसूस होगा। तो स्काईलार्क का गीत सबसे बड़े उत्सव गीतों से भी ऊंचा है। स्टैंजा 15 में कहते हैं व्हाट ऑब्जेक्ट्स आर द फाउंटेन्स, तुम्हारे इस खुशी भरे गीत का स्रोत क्या है। व्हाट ऑब्जेक्ट्स आर द फाउंटेन ऑफ दाई हैप्पी स्ट्रेन, तुम्हारे इस खुशी भरे गीत का फाउंटेन स्रोत क्या है। व्हाट फील्ड्स और वेव और माउंटेन्स, क्या यह खेत, समुद्र या पहाड़ों से आता है। व्हाट शेप्स ऑफ स्काई और प्लेन, या आकाश और धरती से। व्हाट लव ऑफ दाइन ओन काइंड, या तुम्हारे अपने साथी का प्रेम है। व्हाट इग्नोरेंस ऑफ पेन, या दर्द का ना होना। कवि पूछता है कि स्काईलार्क की खुशी का असली कारण क्या है। स्टैंजा 16 में कहते हैं व्हाट दाई क्लियर कीन जॉयंस, तुम्हारी साफ खुशी में आलस या थकान हो ही नहीं सकती ना। विद दाई क्लियर कीन जॉयंस लैंगोर कैनॉट बी, तुम्हारी आवाज में, खुशी में आलस या थकान हो ही नहीं सकती। शैडो ऑफ एनोयंस नेवर केम नियर दी, दुख की छाया तुम्हारे पास कभी नहीं आती। दो लव्स बट नेवर न्यू लव सैड सैटिएट, तुम प्रेम करते हो लेकिन उसके दुख और ऊब को कभी नहीं जानते। तो स्काईलार्क का जीवन सिर्फ खुशी और प्रेम का है जिसमें दर्द का कोई स्थान नहीं है। स्टैंजा 17 कहते हैं वेकिंग और स्लिप, चाहे जागते हो या सोते। दो ऑफ डेथ मस्ट डीम थिंग्स मोर ट्रू एंड डीप, तुम मृत्यु के बारे में ऐसी गहरी सच्चाई जानते हो देन वी मॉर्टल ड्रीम, जो हम इंसान सपने में भी नहीं सोच सकते। और हाउ कुड दाई नोट्स फ्लो इन सच अ क्रिस्टल स्ट्रीम, नहीं तो तुम्हारा गाना इतना साफ और शुद्ध कैसे हो सकता है। तो स्काईलार्क मृत्यु और जीवन के गहरे रहस्यों को जानता है, ऐसा कवि मानता है। स्टैंजा 18 में कहते हैं वी लुक बिफोर एंड आफ्टर, हम इंसान अतीत और भविष्य की चिंता करते रहते हैं। एंड पाइन फॉर व्हाट इज नॉट, और जो हमारे पास नहीं है उसकी लालसा करते रहते हैं, हम कभी संतुष्ट नहीं होते। आवर सिंसियरेस्ट लाफ्टर विद सम पेन इज प्राउड, हमारी सच्ची हंसी में भी दुख छुपा होता है। आवर स्वीटेस्ट सॉन्ग आर दोज दैट टेल ऑफ सैडेस्ट थॉट, हमारे सबसे अच्छे गीत भी दुख की बातें बताते हैं। तो इंसानी जीवन हमेशा दुख और अपूर्णता से जुड़ा हुआ है।
हमारे पास जितना है उसमें हम संतुष्ट नहीं है और हमें और भी अधिक पाने की हमेशा लालसा रहती है। स्टैंजा 19 में कहते हैं, येट इफ वी कुड स्कॉर्न हेट एंड प्राइड एंड फेयर, काश हम नफरत, घमंड और डर को तुच्छ मान पाते। इफ वी वेयर थिंग्स बॉर्न नॉट टू शेड अ टीयर, और आंसू बहाने के लिए पैदा न हुए होते। आई नो नॉट हाउ दाई जॉय वी एवर शुड कम नियर, तब शायद हम तुम्हारी खुशी के करीब आ सकते थे। तो इंसान का जीवन दुखों से भरा है, इसलिए वह स्काईलार की खुशी को नहीं पा सकता। स्टैंजा 20 में कहते हैं, बेटर देन ऑल मेजर्स ऑफ डिलाइट साउंड, तुम्हारा संगीत हर मधुर धुन से बेहतर है। बेटर देन ऑल ट्रेजर दैट इन बुक आर फाउंड, और हर किताब के ज्ञान से भी बड़ा खजाना है। द स्किल टू पोइट वेयर दाउस कॉर्नर ऑफ द ग्राउंड, अगर किसी कवि को तुम्हारी कला मिल जाए तो वह अद्वितीय हो जाएगा, है ना। कॉर्नर ऑफ ग्राउंड जो धरती पर नहीं टिकता, यानी कि स्काईलार। स्काईलार की कला, कविता और साहित्य, जो कला और कविता है स्काईलार की, वो साहित्य से भी ऊपर है। स्टैंजा 21 जो कि लास्ट स्टैंजा है, यहाँ पोएट कहते हैं कि टीच मी हाफ द ग्लैडनेस दैट दाई ब्रेन मस्ट नो, अगर तुम मुझे अपनी आधी खुशी भी सिखा दो, सच हारमोनियस मैडनेस फ्रॉम माई लिप्स वुड फ्लो, तो मेरे मुंह से भी ऐसा पागलपन भरा हुआ सुंदर गीत निकलेगा। द वर्ल्ड शुड लिसन देन एज आई एम लिसनिंग नाउ, और पूरी दुनिया मुझे वैसे ही सुनेगी जैसे मैं तुम्हें सुन रहा हूँ, जैसे मैं अभी तुम्हें सुन रहा हूँ। तो कभी कहता है, चाहता है कि स्काईलार की खुशी उसे भी मिले और वो भी इस तरह से गाए, वो भी इस तरह से कविता कहे कि वो अमर हो जाए।